जुकाम और एलर्जी के वक्त पे हर किसी इंसान ने एक बार अपने जीवन में दवा की दुकान पे जाके सेट्रिजिन तो ली होगी। पर सेट्रिजिन जब हम घर आते हमारे शरीर में डालते हैं तो उसके बाद तुरंत ही हमें नींद आना शुरू हो जाता है। मुश्किल से हम ऑफिस का काम कर पाते हैं और बच्चों को पढ़ने में बहुत सी दिक्कत होती है। अगर ऐसी एलर्जी और जुकाम के वक्त पे हम डॉक्टर साहब के पास जाते हैं तो डॉक्टर साहब जो दवाइयां लिखते हैं वो सेट्रिजिन नहीं होती, वो होती है लेवोसेट्रिजिन। तो आज हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर आता है कि क्या लेवोसेट्रिजिन और सेट्रिजिन दोनों सेम है? अगर उसमें अंतर है तो कितना अंतर है? अगर सेट्रिजिन की जगह पे हमने लेवोसेट्रिजिन ले ली तो क्या हो सकता है? उसका पूरा टेक्निकल डिस्कशन आज इस वीडियो में हम आपके साथ करने वाले हैं। नमस्कार मेरे साथीदारों, आपका हमारे चैनल में तहे दिल से स्वागत है। जब एलर्जी होती है तो नाक और कान में से एक केमिकल रिलीज होता है, उसका नाम है हिस्टामाइन। वो हमारे शरीर में एलर्जी प्रोड्यूस करता है और कंटिन्यूअस स्क्वीजिंग भी करता है। पर बात दोस्तों यह भी है कि वही हिस्टामाइन हमारे ब्रेन में से ही प्रोड्यूस होता है और ब्रेन में भी ऐसे ही रिएक्शंस भी देता है। अब जब आप सेट्रिजिन लेते हो तो सेट्रिजिन आपके नाक और कान में रहा हुआ सिर्फ हिस्टामिन को ही ब्लॉक नहीं करता, पर आपके दिमाग में रहे हुए हिस्टामिन को ब्लॉक करता है। अब दिमाग में रहा हुआ हिस्टामिन क्या करता है? वो हमारे अलार्म क्लॉक के तौर पे काम करता है। अगर वो हिस्टामिन ब्लॉक हो जाएगा तो आपकी बत्ती गुल हो जाएगी और आपको तुरंत ही नींद आने की शुरुआत हो जाएगी। रिसर्चर ने रिसर्च करके बताया है कि सेट्रिजिन के अंदर दो चीज आती है, एक डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन आती है और एक लेवोसेट्रिजिन आती है। जब रिसर्चर सिंथेसाइज करते हैं तो सिंथेसिस के वक्त पे डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन लेवोसेट्रिजिन दोनों 50-50% सिंथेसाइज होते हैं। पर रिसर्च के मुताबिक यह तय हुआ है कि लेवोसेट्रिजिन ज्यादातर हिस्टामिन को ब्लॉक करता है। कहां के हिस्टामिन को ब्लॉक करता है? हमारे नाक और कान के हिस्टामिन को ब्लॉक करता है और एलर्जिक रिएक्शन को कम करता है। बाद में आप देखोगे तो डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन वो कुछ काम ऐसा नहीं करता, वैसे ही हमारे शरीर में भार बढ़ाते हैं और साइड इफेक्ट देता है, वो हमें नींद भी लाता है। अब बात क्या हुआ? रिसर्च के बाद में ये हुआ कि अगर डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन और लेवोसेट्रिजिन में से हम लेवोसेट्रिजिन को सेपरेट कर देते हैं, जैसे हम बड़ी बराती जानते हैं कि अच्छी क्वालिटी के जो गेहूं होते हैं उसको सॉल्टेक्स करके बाहर निकाला जाता है और उसके बाद जो अच्छी क्वालिटी वाले जो गेहूं होते हैं वो अच्छी क्वालिटी होते हैं, उसके दाम थोड़े बहुत ज्यादा होते हैं। अब हुआ क्या कि लेवोसेट्रिजिन थोड़े ज्यादा दाम वाले होते हैं कंपेयर टू दी डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन और सिंपल सेट्रिजिन। पर होता क्या है कि वो अच्छी सी एक इफेक्ट देते हैं और उसकी साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं होती। अब दोस्तों सेट्रिजिन में दो कंपोनेंट होता है, एक डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन और लेवोसेट्रिजिन। और लेवोसेट्रिजिन में सिर्फ और सिर्फ लेवोसेट्रिजिन होता है। हमारे दिमाग में जाने के लिए गेटवे होता है, उसको बोलते हैं ब्लड ब्रेन बैरियर। अब लेवोसेट्रिजिन और डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन का केमिकल स्ट्रक्चर सेम होता है, उसका 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है। तो लेवोसेट्रिजिन ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करके हमारे दिमाग में नहीं जा सकता, इसीलिए वो सेडेशन और ड्राउसीनेस नहीं करता। पर सेट्रिजिन में 50% लेवोसेट्रिजिन होता है, वो एलर्जी को कम करता है और 50% जो डेक्स्ट्रोसेट्रिजिन होता है वो ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करके हमारे दिमाग में हुए हिस्टामिन को भी ब्लॉक करता है। उससे हमें सेडेशन और ड्राउसीनेस बहुत ज्यादा आती है। आप अगर अकेले ही लेवोसेट्रिजिन लेंगे तो दाम तो बढ़ेगा ही, पर काम बहुत अच्छा होगा। जब ड्रग और दवाई की बात आती है तो उसकी साइड इफेक्ट को भी कंसीडर करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे ही कुछ टेक्निकल वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।